Thank you for coming to my channel. Today in this video I'm going to test the viral hack of making chocolate cake from biscuit. या गाइस, इस तरह की रेसिपी वाली वीडियोस काफ़ी ट्रेंड में हैं क्योंकि ये लॉकडाउन का समय है और ये केक इजी वे में इन जस्ट 3 इंग्रेडिएंट्स में बन जाता है. सो आई थॉट व्हाई नॉट टू ट्राई इट टू टेस्ट वेदर इट रियली वर्क्स और नॉट. सो लेट्स गेट स्टार्टेड. हाँ जी, तो स्टार्ट करते हैं इसके मेन इंग्रेडिएंट से, जो कि बिस्किट है. और बिस्किट आप कोई भी ले सकते हो, चाहे कि वो ओरियो हो, बॉर्बन हो, हाइडन से. इस टाइम जो भी अवेलेबल है आपकी आसपास की दुकान में, आप वो ख़रीद सकते हो. लेकिन मुझे ये सनफीस्ट का डार्क फैंटेसी मिला और मैं इसे ही यूज़ करने वाली हूँ. तो आपको करना ये है कि इसे तोड़कर आप मिक्सर ग्राइंडर के जार में डाल लें. तो मैं यहाँ और भी बिस्किट डाल रही हूँ जो मेरे घर में अवेलेबल था. हमें इसे फिर ग्राइंड कर लेना है, पाउडरी फॉर्म में बना लेना है. नेक्स्ट इंग्रेडिएंट है हमारा मिल्क. और मिल्क हम लोग डायरेक्टली जार में डाल देंगे और इसे अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे. नेक्स्ट हमें स्टील का कंटेनर लेना है जिसमें हम केक का बैटर रखेंगे. तो इससे पहले हम लोग ऑयल से ग्रीस करना है. आप सिंपल पेपर या बटर पेपर लेके ऑयल से ग्रीस करके रख सकते हो ताकि जब हम लोग केक निकालें तो आसानी से निकल आए. और मैं यहाँ पर कुकर ले रही हूँ. अगर आपके पास ओवन है तो आप ओवन भी बना सकते हो. हमारा थर्ड इंग्रेडिएंट है बेकिंग सोडा. 1 चम्मच आप बेकिंग सोडा लेके थोड़ा दूध मिलाकर आप इसे अच्छे से मिक्स कर लें और इस तरह की कंसिस्टेंसी में बना लें. तो हमारा बैटर तैयार हो गया है और अब हमें ये स्टील के कंटेनर में डाल देना है जिसे हम लोग ऑयल से ग्रीस करके रखे थे. हम लोग को 5 मिनट तक के लिए कुकर को प्रीहीट करके रखना है. फिर इसके अंदर कंटेनर डाल के इसे ढक्कन से कवर करना है. सीटी नहीं लगानी है और लो फ्लेम में 40 मिनट्स तक बेक होने देना है. रूखी सूखी केक खाने से अच्छा है कि हम क्रीम बना ले घर पे. और क्रीम बनाने के लिए हम लोग को डेयरी मिल्क चाहिए और थोड़ी दूध चाहिए. इसे बनाना बहुत ही आसान है. गैस को लो फ्लेम में रखकर एक कढ़ाई में मिल्क और चॉकलेट दोनों डाल लें और इसे मिलाते रहे ताकि ये अच्छे से मेल्ट हो जाए. और इसे बनने में सिर्फ और सिर्फ 5 से 7 मिनट लगेंगे. आप मिल्क की जगह अमूल का फ्रेश क्रीम भी यूज़ कर सकते हो अगर आपके पास अवेलेबल हो तो. देखते ही देखते हमारा मिल्क रेडी हो चुका है. इसे हम लोग को निकाल कर फ्रीज में रख देना है. 40 मिनट हो जाने के बाद हमने कवर को निकाल लिया कुकर का और फिर
इसे देखना है कि ये ठीक से बेक हो पाया है कि नहीं। इसके लिए हम लोग को टूथपिक लेना होगा और इसके अंदर इंसर्ट करके देखना होगा कि ये अच्छे से हो गया है कि नहीं। और ये देखिए हमारा टूथपिक आराम से निकल गया और इसमें कुछ भी लगा नहीं है, इसका मतलब हमारा केक रेडी हो चुका है। और क्या गाइस, लुक सो नाइस। मैंने ड्राई फ्रूट्स काट लिया है ताकि मैं इसे अच्छे से गार्निश कर सकूं केक के ऊपर। केक को थोड़ी देरी कूल डाउन करने के बाद केक को पलट कर हम लोग जो पेपर लगाए थे वो सारी चीज़ हम लोग निकाल लेंगे। यू कैन सी हाउ नाइस इट लुक्स। और ये काफ़ी टेस्टी भी है और बड़े मज़े का बना है। आप आराम से ये चॉकलेट केक बना सकते हो। इसे बनाने में बिल्कुल भी मेहनत नहीं है और ज़्यादा सामान की भी ज़रूरत नहीं है। इस लॉकडाउन में आराम से इसे बनाकर मज़े ले सकते हो। रियली में ये हैक तो काफ़ी यूज़फुल रहा और इस लॉकडाउन के टाइम किसी का बर्थडे पार्टी हो या फिर कोई भी ओकेजन हो जिसमें आपको केक बनाना हो तो आप आराम से घर में बना सकते हो। So guys, if you like this video, give it a big thumbs up and share this video to your friends and relatives और सब्सक्राइब किए बिना तो मत जाना। And thank you for watching.